بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیز طلباء کرام، امید کرتا ہوں احباب خیر سے ہوں گے. انشاءاللہ آج ہم تفسیر جلالین کے درس نمبر 274 میں سپارہ نمبر 19 سے سورہ شعراء کی منتخب کردہ آیات 123 سے لے کر 127 تک پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے، جن میں کلام باری تعالی اور کلام مفسر کا ترجمہ ہوگا. کلام مفسر کی تشریح و توضیح کرنے کی سعادت حاصل کریں گے، اور ساتھ ساتھ ترکیبی و تحقیقی فوائد و اغراض کو ذکر کرنے کی کوشش کریں گے. تو آئیے طلباء کرام، بلا تاخیر بڑھتے ہیں اپنے آج کے درس کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، کذبت عاد المرسلین اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون. عادیوں نے بھی نبیوں کو جھٹلایا جبکہ ان سے ان کے بھائی ہود نے کہا، کیا تم ڈرتے نہیں ہو؟ انی لکم رسول امین، بے شک میں تمہارا امانت دار پیغمبر ہوں. فتقوا اللہ واطیعون، بس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. وما اسألکم علیہ من اجر ان ما اجری الا علی رب العالمین، اور میں اس پر تم سے کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو رب العالمین کے ذمہ کرم پر ہے. آئیے طلباء کرام، ترجمہ کے بعد بڑھتے ہیں آج کے درس کی تشریح و توضیح کی طرف. یہاں سے قصہ حضرت نوح کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تسلی و تشفی کے لیے رب تعالی حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کے قصہ کو ذکر فرما رہے ہیں، اور یہ اس سورت کا چوتھا قصہ ذکر کیا جا رہا ہے. گویا رب تعالی نے ارشاد فرمایا کہ قوم عاد نے رسولوں کی تکذیب کی جب ان سے ان کے ہم قوم ان کے نسبی بھائی ہود نے کہا، کیا تم نہیں ڈرتے؟ بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور میں اس تبلیغ دین پر تم سے کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو صرف رب العالمین کے پاس ہے. قوم عاد کا مختصر سا تعارف جان لیتے ہیں. حضرت موسیٰ، حضرت ابراہیم اور حضرت نوح علیہ السلام کے بعد یہ چوتھا قصہ حضرت ہود علیہ السلام کا ہے. عاد قوم عاد کے جد اعلیٰ کا نام ہے. مقاتل نے کہا ہے کہ عاد اور ثبوت ایک دوسرے کے چچا زاد بھائی تھے. عاد حضرت ہود علیہ السلام کی قوم تھی، اور سمود حضرت صالح علیہ السلام کی قوم تھی. عاد اور سمود دونوں کی ہلاکتوں کے درمیان 500 سال کا عرصہ تھا. بعض مؤرخین نے کہا ہے کہ عاد و سمود دونوں بھائی تھے اور ارم بن سام بن نوح کی اولاد سے تھے. عاد اور اس کے فرزندوں کا مسکن یمن میں تھا، اور سمود اور اس کے فرزندوں کا مسکن حجاز اور شام کے درمیان تھا. ان سب کی زبان عربی اور لغت عربی تھی. یہ سب ختم ہو گئے، اب ان کی نسل باقی نہیں ہے. حافظ اسماعیل بن عمر بن کثیر شافعی دمشقی لکھتے ہیں،
हजरत हूद अलैहि सलाम के कबीला का नाम आद बिन औस बिन साम बिन नूह था। ये अरब थे और अहकाफ में रहते थे। ये पहाड़ों के दरमियान रेगिस्तान है। ये जगह यमन में ओमान और हदर मौत के दरमियान है। ये लोग मजबूत सतूनों वाले खेमों में रहते थे। सही इब्ने हब्बान में अंबिया और मुरसलीन के जिक्र में एक तवील हदीस मरवी है। उसमें जिक्र है नबी करीम ने फरमाया, ए अबू जर, चार नबी अरब हैं, हूद, सालेह, शुआब और तुम्हारे नबी। एक कौल यह है कि हजरत हूद अलैहि सलाम पहले वो शख्स हैं जिन्होंने अरबी जुबान में कलाम किया, और एक कौल यह है कि हजरत आदम हैं, और ये कौल हक के ज्यादा करीब है। मकसूद यह है कि इस आद से मुराद आदे ओला है। ये वो पहली कौम है जिसने तूफान नूह के बाद बुत परस्ती की। इनके तीन बुत थे, सद, समूद और राहर। ये उनकी पूजा और परस्तिश किया करते थे। कज़्ज़बत आदुन मुरसलीन के हवाले से कुछ और भी जिक्र करते हैं कि आद उनके जद्दे आला का नाम था जिनके नाम पर कौम का नाम पड़ गया। यहाँ आद को कबीला तसव्वुर करके कज़्ज़बत मुअन्नस लाया गया है। हूद अलैहि सलाम को भी आद का भाई इसलिए कहा गया कि वो अपनी कौम ही के एक फर्द थे। यहाँ पर एतराज ये होता है कि अल मुरसलीन कहा गया, हालांकि कौम ने तो हजरते हूद की ही तकजीब की थी। तो इसका जवाब जैसे पहले किसस में दे चुके हैं वो ही देंगे कि तमाम रसूलों का चूंकि मिशन और मकसद तौहीदे बारी ताला और रब ताला से जो रिसालत उन्हें दी गई उसका मनवाना और दीन की तबलीग करना था, गोया एक रसूल की तकजीब को सभी रसूलों की तकजीब शुमार किया जाता है, इसलिए अल मुरसलीन जमा जिक्र कर दिया गया। आगे बता रहे हैं कि अखू हम हूद उन कहने की क्या वजह है। हालांकि हूद उन काफिरीन के भाई तो नहीं थे, तो इसका जवाब ये दे रहे हैं कि हूद उनके नस्बी भाई थे, दीनी भाई नहीं थे, क्योंकि हजरते हूद अलैहि सलाम तो उन्हें तबलीगे दीन करने के लिए आए थे और आपने उन्हें तबलीगे दीन फरमाई। फिर आगे फरमाया, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, मैं तुम्हारा अमानतदार पैगंबर हूं। यानी अगर मुझे तुम अमानतदार मान लो और मुझे तुम सच्चा और सादिको अमीन मानते हो, तुम्हारे ही दरमियान रहा हूं, तो फिर ये बात मान लो कि मैं अल्लाह का रसूल हूं। फत्तकुल्लाह व अतीउन, बस तुम ऐसा करो कि अल्लाह से डरो और इताअत करो। अला तत्तकून के हवाले से जिक्र कर रहे हैं। जब हजरते हूद अलैहि सलाम ने अपनी कौम से कहा, क्या तुम डरते नहीं हो, तो उनकी कौम जो पहले ही राहे रास्त से भटकी हुई थी और राहे रास्त से उतरी हुई थी, उसने आगे से इनकार ही करना था और इनकार ही किया। फिर फरमाया कि वमा अस्अलुकुम अलैहि मिन अजरिन इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, कि ये जो मैं तुम्हें तबलीगे दीन कर रहा हूं इस पर मैं तुमसे कोई उजरत तलब नहीं करता, मेरा अजर तो रब्बुल आलमीन के पास है। यानी मैं अपनी किसी जरूरत या लालच की बिना पर नबुव्वत का दावा नहीं किया और तुम तक दीन के आकाम पहुंचाने में जो मुशक्कत उठा रहा हूं इस पर मैं तुमसे किसी भी उजरत का तालिब नहीं हूं, बल्कि इस मेहनत और मुशक्कत पर मैं सिर्फ अल्लाह ताला से अजरो सवाब का तालिब हूं। बाज उलमाए किराम ने इस आयत से इस पर इस्तदलाल किया है कि तबलीगे दीन में जो मुशक्कत होती है उस पर मुआवजा लेना और नजराने वसूल करना ये जायज नहीं है।
अल्लामा इस्माइल हक्की ने लिखा है कि जो शख्स अल्लाह के लिए अमल करता है उसका अजर गैरुल्लाह से तलब न करे। इसमें इशारा यह है कि उलमा जो अम्बिया के वारिस हैं वो अम्बिया अलैहिस्सलाम के आदाब के साथ मुत्तसिफ हों और वो उलूम की इशाअत और तबलीग में लोगों से कुछ भी तलब न करें। हजरत इस्माइल हक्की के इस कॉल से ये बात साबित होती है कि कुरान हदीस की उजरत लेने में बरकत की नफी है, क्योंकि अगर उलमाए कराम उनसे उजरत लेंगे तो उनका कलाम मुअस्सर नहीं होगा और लोगों को बरकत नहीं देगा। लेकिन जवाज की नफी आपने भी नहीं की, ताहम बकिया उलमाए कराम के नजदीक बरकत की नफी भी नहीं है, क्योंकि रसूलुल्लाह ने कुरान मजीद की उजरत लेने की इजाजत दी है और अकाबिर सहाबाए किराम दीनी खिदमात का मुआवजा लेते रहे हैं। तो इस मुआवजा को बेबरकत और बेफैज कहना दुरुस्त नहीं होगा। इमाम बुखारी ने हजरत इब्ने अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा से एक हदीस रिवायत की है, उसके आखिर में रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया, जिन चीजों पर तुम उजरत लेते हो उनमें उजरत की सबसे ज्यादा मुस्तहिक अल्लाह की किताब है। इमाम मोहम्मद बिन साद अपनी सनद के साथ अता बिन साहिब से रिवायत करते हैं कि जब हजरते अबू बकर को खलीफा बनाया गया तो वो सुबह को कपड़ों की एक गठड़ी लेकर फरोख्त करने के लिए बाजार गए। उनकी हजरते उमर और अबू उबैदा बिन जर्राह से मुलाकात हुई। उन्होंने पूछा, ए खलीफे रसूल, आप कहाँ जा रहे हैं? हजरते अबू बकर ने कहा, बाजार। उन दोनों ने कहा, आप क्या कर रहे हैं? आप मुसलमानों के खलीफा बन चुके हैं। हजरते अबू बकर ने कहा, फिर मैं अपने अहलो अयाल को कहाँ से खिलाऊंगा? इन दोनों ने कहा, आप चलिए, हम आपके लिए वजीफा मुकर्रर करते हैं। फिर उन्होंने हजरते अबू बकर के लिए हर रोज आधी बकरी और सर और पेट ढांपने का लिबास मुकर्रर कर दिया। अबू वायर बयान करते हैं कि हजरते उमर ने कहा, मैंने अपने लिए बैतुल माल को यतीम के दर्जा में करार दिया है, जो मुस्तगना हो वो इजतनाब करे और जो जरूरतमंद हो वो खा ले। जिन रिवायात में कुरान और हदीस की तालीम पर उजरत लेने से मना किया गया है वो सब ज़ईफ़ हैं। आइए तलबाए किराम तशरीहो तौदीह के बाद बढ़ते हैं तरकीबियो तफसीरी अगराजो फवायद की तरफ। बता रहे हैं कि कज़बत आदुन आद कबीला के माना में होने की वजह से मुअन्नस कज़बत जिक्र किया गया है और इसीलिए इसे मुअन्नस लाया गया है। आद कौम आद के जद्दे अबाद का नाम है, उसकी तरफ ये कौम मंसूब है। आद हजरत नूह अलैहिस्सलाम के साहबजादे साम की नस्ल से थे। इद क़ाला लहुम अखूहुम हूदुन, चूंकि हूद उन्हीं की नस्ल और खानदान से ताल्लुक रखते थे, इसी वजह से उनको अखूहुम कहा है। हजरत हूद नहायत ही हसीन और जमील और पेशा के एतबार से बहुत बड़े ताजर थे। हजरत आदम से बहुत ज्यादा मुशाहबत रखते थे। 464 साल तक बकैदे हयात रहे।